दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत ही सीक्रेट रेसिपी बताने जा रहा हूँ। ये सीक्रेट रेसिपी मैं जब अमेरिका में था तब वहाँ के बड़े से होटल के शेफ़ से सीखी थी। उन्होंने मुझसे 5,000 रुपये लिए थे इस रेसिपी को सिखाने के लिए, जो मैं आपको आज फ्री में सिखा रहा हूँ। और ये रेसिपी को इंडिया में लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर आप भी ये रेसिपी सीख लेंगे तो आपके भी हज़ारों रुपये आराम से बच सकते हैं, क्योंकि आपको फिर होटल और रेस्टोरेंट नहीं जाना होगा इसे खाने के लिए। आप इसे अपने घर में ही आसानी से बना सकते हैं। तो आइए आपको बताते हैं इसे बनाना कैसे है। सबसे पहले हम एक पैन में दूध गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम एक प्याज ले लेंगे। प्याज में एक तेज़पत्ता को रख के हम उसमें 5 लौंग को कुछ इस तरह से लगा लेंगे। उसके बाद हमें इसे दूध में डाल देना है। इसे दूध में डालने के बाद इसके ऊपर हल्का और दूध डाल देंगे। उसके बाद हम इसे दूध के साथ 10 मिनट तक अच्छे से उबाल लेंगे। दोस्तों आप ये वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूं। पूरा वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें या फिर हमारे चैनल में जाकर देख लें।